अस्सलाम अलैकुम। मैं हूं अंधलीब और आप देख रहे हैं अंधलीब ब्यूटी एंड फिटनेस। अगर आपके होंठ खुश्क पटे हुए या पहले के मुकाबले में ज़्यादा काले नज़र आते हैं तो आज की वीडियो आपके लिए है। मैं आपके साथ चंद आसान घरेलू टिप्स शेयर करूंगी जो होंठों को नर्म रखने और उनकी कुदरती खूबसूरती बरकरार रखने में मदद कर सकती है। सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि होंठ काले क्यों होते हैं। इसकी कई वजूहात हो सकती हैं, जैसे पानी कम पीना, धूप में ज़्यादा रहना, होंठों को बार बार चाटना, सिगरेट नोशी या ऐसे ब्यूटी प्रोडक्ट्स इस्तेमाल करना जो आपकी जिल्द के लिए मुनासिब ना हो। अब आते हैं आसान टिप्स की तरफ। पहली टिप, शहद का इस्तेमाल। रात को सोने से पहले होंठों पर खालिस शहद की एक बारीक तह लगा दें। शहद कुदरती तौर पर नमी फराहम करता है जिससे होंठ नर्म महसूस होते हैं। दूसरी टिप, नर्म स्क्रब। हफ्ते में 1 या 2 बार आधा चाय का चम्मच चीनी में चंद कतरे शहद मिलाकर होंठों पर तकरीबन 1 मिनट तक बहुत हल्के हाथ से मसाज करें, फिर साफ पानी से धो लें। ज़्यादा ज़ोर से रगड़ने से होंठ खराब हो सकते हैं, इसलिए एहतियात करें। तीसरी टिप, नारियल या बादाम का तेल। रात को सोने से पहले चंद कतरे नारियल के तेल या बादाम के तेल से होंठों पर हल्की मालिश करें। इससे खुश्की कम होने में मदद मिल सकती है। चौथी टिप, पानी ज़्यादा पिएं। अगर जिस्म में पानी की कमी हो तो होंठ जल्द खुश्क होने लगते हैं, इसलिए दिन भर मुनासिब मिकदार में पानी पीना बहुत ज़रूरी है। पांचवीं टिप, होंठ न चाटी। बहुत से लोग आदतना बार बार होंठ चाटते हैं, लेकिन इससे होंठ मज़ीद खुश्क और खुरदरे हो सकते हैं। इस आदत से बचने की कोशिश करें। और एक ज़रूरी बात, अगर आप धूप में ज़्यादा रहते हैं तो सन प्रोटेक्शन वाला लिप बाम इस्तेमाल करें ताकि होंठ सूरज की शुआओं से महफूज रह सके। याद रखें, कोई भी घरेलू नुस्खा एक रात में होंठों का रंग तब्दील नहीं करता। अच्छी रूटीन, मुनासिब देखभाल और मुस्तकिल मिजाजी से वक्त के साथ होंठ ज़्यादा नर्म और सेहतमंद नज़र आ सकते हैं। अगर आपको किसी चीज़ से एलर्जी है तो पहले इसे थोड़ी मिकदार में आजमा लें। जलन या खारिश महसूस हो तो इस्तेमाल बंद कर दें। अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल अंधलीब ब्यूटी एंड फिटनेस को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।